चाची रहती है ना, उन्होंने बताया। ऊपर देखो। नहीं इसमें भी टोट मारनी जरूरी थी क्या? पता नहीं यार, पता है 7 साल से वो बेचारा इलाज भी करा रहा है अपना भी, वाइफ का। ये क्या हो गया? इधर देखो, इधर इधर देखो, इधर इधर देखो, इधर इधर देखो।